हाँ जी वेलकम है साढ़े नैक्सट वीडियो दे विच लिसनिंग मॉड्यूल दे नैक्सट पार्ट फिल इन द ब्लैंक्स बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट ये पार्ट है लिसनिंग दा इस दे विच फिर वही गल कि एक ऑडियो सुनाई जाऊ साढ़े को एक पैराग्राफ होगा उस पैराग्राफ दे विच ब्लैंक्स दिते होंगे 4-5 ब्लैंक्स हो सकते हैं मैक्सीम ज़्यादा भी हो सकते हैं बट 4-5 ज़्यादा देखने को मिलते हैं इहदे विच एक ऑडियो सानू सुनाई जाऊगी उस ऑडियो दे विच जो ब्लैंक्स की जगह भी एक वर्ड बोले जाएंगे ब्लैंक्स की जगह जो वर्ड बोले जाएंगे वह वर्ड असी ब्लैंक्स की जगह असी नोटबुक से वह वर्ड नूं लिखांगे सानू एग्जाम दे विच सानू एक मार्क्स मार्कर दिते जांदे आ ते नाल एक हुंदा नोटबुक ही हुंदी होवी उस ते असी लिखते हैं बट जो असी प्रैक्टिस करें तो नोटबुक ते लिखो 2-3 पेपर 2-3 पेपर दोगे भी आते पेपर दे विच बट उत्थे फिर वही गल कि दूसरे जो पार्ट्स होंगे उन्हें डिपेंड हो जाता कि वो अगर उन्होंने जो क्वांटिटी वधा के फिर इन्हों की घट जाती है जां उत्थों कोई घट है तो फिर इतने 2-3 पेपर दे विच आ जाते हैं गल करांगे कि असीं टाइम कितना स्पेंड करना इस 2-3 मिनट्स ऑन ईच अगर दो भी आउंदे आ तां 2-3 मिनट असीं इस ते वेस्ट करने आ करने क्यों बिकॉज देखो वो जो सानूं बोलिया जाऊगा एक पैराग्राफ ते उस दे हिसाब नाल ही असीं लिखणे नोटबुक ते सो इन्ना टाइम तां लग ही जांदा है राइट फ्रॉम डिक्टेशन जो लिसनिंग मॉड्यूल दा सब तो इंपोर्टेंट पार्ट है उसकी प्रैक्टिस ज़्यादा करिए ज़्यादा करांगे ਤਾਂ ਉਹ ਜੋ ਸਾਡੇ ਫੀਲਿੰਗ ਦੇ ਬਲੈਂਕਸ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰੋਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਫੁੱਲ ਔਨ ਫੁੱਲ ਸੈਂਟੈਂਸ ਹੀ ਲਿਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹ ਇਸ ਉਸੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬਿਕੋਜ਼ ਫੋਰਨ ਟੱਚ ਹੁੰਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਈ ਵਾਰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਜਾਂ ਕੈਚਿੰਗ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਫੋਰਨ ਟੱਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਉਹ ਰਾਈਟ ਫਰੋਮ ਡਿਕਟੇਸ਼ਨ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਡੀ ਫੀਲਿੰਗ ਬਲੈਂਕਸ ਨੂੰ ਵਨ ਮਿਸਟੇਕ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆ ਬਿਕੋਜ਼ 5 ਬਲੈਂਕਸ ਮੰਨ ਲਓ ਜੀ ਤਾਂ ਵਨ ਮਿਸਟੇਕ ਕਰਨ ਮਿਸਟੇਕ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਟ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਮਿਸਟੇਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਸੋ ਇੱਕ ਮਿਸਟੇਕ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਹੋ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਫਿਲ ਇਨ ਦਾ ਬਲੈਂਕਸ ਰੋਂਗ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਮਾਰਕਸ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਡੇ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ ਬਟ ਇੱਕ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜੇ ਫਿਰ ਲੋਸ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਇਹ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਕਰਕੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਿਖੋ ਤਾਂ ਮਿਸ ਗਲਤੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰੋ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਫੀਲਿੰਗ ਨੂੰ ਰਾਈਟ ਫਰੋਮ ਡਿਕਟੇਸ਼ਨ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਫਿਲਿੰਗ ਦਾ ਬਲੈਂਕਸ ਵਾਲਾ ਪਾਰਟ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋ ਜੂਗਾ ਸੋ 2-3 ਮਿੰਟ ਔਨ ਈਚ ਹਰ ਇੱਕ ਤੋਂ 2-3 ਮਿੰਟ ਅਸੀਂ ਲਾਵਾਂਗੇ ਇਹ ਇੰਨੇ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਵੀ ਹੈ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਉਹ ਜੋ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਬਲੈਂਕਸ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜੋ ਵਰਡ ਬੋਲੇ ਉਹ ਨੋਟਬੁੱਕ 'ਤੇ ਲਿਖਣੇ ਦੈਨ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਲਿਖਣੇ ਆਪਣੇ ਬਲੈਂਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਈਪ ਕਰਨੇ ਸੋ ਇਹ 2-3 ਮਿੰਟਸ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲੱਗ ਹੀ ਜਾਣਗੇ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਬਚਾਉਣਾ ਹੈ ਰਾਈਟ ਫਰੋਮ ਡਿਕਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਬਿਕੋਜ਼ ਜੋ ਉੱਪਰ MCQ ਹੈ ਸਿੰਗਲ ਔਰ ਮਲਟੀਪਲ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੇਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਲੋਅ ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀ ਹਾਂ ਮਾਰਕਸ ਅਸੀਂ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਮੋਟਿਵ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਲੈਕਚਰ ਸੁਣੇ ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਚੂਜ਼ ਕਰੀਏ ਔਰ ਸਬਮਿਟ ਕਰੀਏ ਬਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਵੇਸਟ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਮੀਨਸ ਕਿ ਲੈਕਚਰ ਸੁਣ ਲਿਆ ਬਾਅਦ 'ਚ ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਰੀਡ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਕਰੈਕਟ ਹੋਊਗਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਲੋਅ ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਮਾਰਕਸ ਇੱਥੇ ਘੱਟ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨ ਚੂਜ਼ ਕਰ ਲਈਏ ਬਟ ਹਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਰ ਹੋ ਤਾਂ ਚਲੋ ਫਿਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕਰੈਕਟ ਅਸੀਂ ਉਹ ਹੀ ਕਰੈਕਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਚੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਬਟ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਫਰੋਮ ਡਿਕਟੇਸ਼ਨ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੀ ਫਿਲਿੰਗ ਦਾ ਬਲੈਂਕਸ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋਣਗੇ ਹਾਂ ਅਲੱਗ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਰਾਈਟ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ਼ਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਉਹ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਔਰ ਇਸ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਟਿਪਸ ਟ੍ਰਿਕਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਹਦਾ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਆ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕਿੰਨੀ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਆ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਸਾਡੀ ਕੈਚਿੰਗ ਪਾਵਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬਿਕੋਜ਼ ਇੱਕ ਫੋਰਨ ਟੱਚ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਤੋਂ ਔਰ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸਪੀਡ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਵੀ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਲੈਕਚਰ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੈ ਮੈਕਸੀਮਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸੋ ਐਸੀ ਕੋਈ ਘਬਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸੋ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੇ ਕਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਆਊਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਲੈਂਕਸ ਹੋਣਗੇ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਸਕਦੇ 4-5 ਮੈਕਸੀਮਮ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਟੈਕਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਦੀ ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਫਿਲਿੰਗ ਦਾ ਬਲੈਂਕਸ ਦੀ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖ ਲਓ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਲੈਂਕਸ ਨੇ ਇੱਕ ਡੋਟਿਡ ਡੋਟ ਆ ਹੈ ਨਾ ਡੋਟ ਉਹ ਡੋਟ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੀਨਸ ਕਿ ਡੋਟ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੈ ਸੀ ਵਿੱਚ ਵਰਡ ਸੀ ਬਟ ਉਹ ਮੈਂ ਇਹ 'ਚੋਂ ਸਕਿੱਪ ਕੀਤੇ ਆ ਬਿਕੋਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜੂਗਾ ਲੰਬਾ
बट थोनू पेपर च बिल्कुल ही मिलूगा सब कुछ फिल एंड फाइन, और तुसी सिर्फ थोनू ब्लैंक्स ब्लैंक्स होणगे खाली उहदे च, और जस्ट तुसी वो ब्लैंक्स ही फिल करने ने। मैं वीडियो पढ़न तो पहला मैं थोनू एक चीज़ कह देना कि नोटबुक अपनी ओपन कर लो, बिकॉज ये जो तीन ब्लैंक्स एग्जाम्पल दे तौर पर मैं ये करा रहा, जो ज़्यादातर सानू 5 ब्लैंक्स मिलते हैं साढ़े पेपर च, 5-6 भी हो जाते हैं, मतलब मोस्टली 5 मिलते हैं, और ये तीन जो तीन ब्लैंक्स ने तीन ब्लैंक्स तुम देख सकते हो, ओनली 3 ब्लैंक्स फर्स्ट सैकेंड एंड थर्ड, ये तीन ब्लैंक्स ही ने सिर्फ इस जो पूरे पैराग्राफ च, और इन्ना ब्लैंक्स की जगह पर मैं एक वर्ड बोलूँगा, मीनस कि मैं पूरा ही पूरा जो पैराग्राफ और रीड करूँगा, बट इन्ना ब्लैंक्स की जगह पर मैं एक वर्ड बोलूँगा, वो वर्ड तुम्हें नोटबुक से लिखना है, दैन नोटबुक से लिखने तो बाद थोड़े को टाइम होगा, वो जो वर्ड्स तुम लिखे है ब्लैंक्स की जगह पर वो टाइप करना थोड़े को टाइम मिलेगा थोनू। टाइम वैसे तो शायद आई थिंक अनलिमिटेड होंगे, बिकॉज पहलों रीड भी करना तो बाद लिखना वो ए कि थोड़ी जी टाइपिंग हो जूगी फास्ट, तो फिर वो जल्दी जल्दी हो जूगा, कोई मैटर नहीं करता, तुम थोड़ा जा माइंड फ्री करके करो, बिकॉज माइंड माइंड की ही गल है ओनली, सिर्फ ये कोई ज़्यादा असी मीनस कि ज़्यादा अंदरों अंदर या डीपली सोचने की कोई लोड़ नहीं है, ये सिंपल असी जो लैक्चर ब्लैंक्स की जगह वर्ड्स बोलने वो अपनी नोटबुक पर राइट करो, दैन उन्हों फिल कर दो, बस यही काम है साडा। सो मैं लैक्चर शुरू कर जा रहा, 3 से मैं लैक्चर शुरू करूँगा। नोटबुक पेन तैयार रखियो अपना, फस्ट ब्लैंक की जगह सैकेंड ब्लैंक और तीन ब्लैंक मैं थोड़ा दसते हुए डोटेड है, उसे बहुत सारे वर्ड्स आ वो मैं वैसे स्किप करते, बिकॉज काफ़ी ज़्यादा लिखना लिखना से वह थोड़ा आसानी समझ आ जूगी कि कितने असं की कितने जो ब्लैंक्स है मीनस कि उड़ा वर्ड बोलना, इवें थो थोड़ा जहा ज़्यादा हो जाना से मिक्सअप जहाँ, तो यह मैं वैसे थोड़ा भी ब्लैंक्स साफ दिखन कि तीन ब्लैंक्स और कि जगह असं वर्ड एड करने, ध्यान ना देखियो पढ़ूंगा सारा पैराग्राफ ही, और ब्लैंक्स की जगह मैं एक वर्ड बोलूँगा वो वर्ड तुम्हें लिखना है। ओके सो बिल्कुल सेम ही एवें ही दूसरे पार्ट्स होंगे, दूसरे फिल इन द ब्लैंक्स जिवें कि टाइप्स होर तरह जिवें होर भी आ सकते, जिवें वायरस वाला आ तो होर तरह के भी आ सकते, वो भी सेम एवें होंगे, नोटबुक तुम नोटबुक से पहले लिखने दैन तुम राइट करने अपने ब्लैंक्स कीबोर्ड कंप्यूटर से लैपटॉप से भी जिते प्रैक्टिस करते। ओके सो मैं शुरू कर देना, मैं 3 से लैक्चर शुरू करूँगा, प्लीज नोटबुक और पेन तैयार रखियो, 3 से 1, 2, 3। सो वस इज समथिंग डैट यू कैन सी बाय नॉर्मल लाइट माइक्रोस्कोपी, यू नीड वेरी एडवांस टेक्निक फॉर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी टू सी इट, बट डैट वायरस इज नॉट एबल टू रिप्रोड्यूस इट सेल्फ विदाउट अ होस्ट, एंड अस एज ह्यूमन बींग्स आर मेड अप ऑफ लॉट ऑफ डिफरेंट सेल टाइप्स, and we are interested in understanding at the molecular level how that virus infect the liver and why does it infect the liver and it does not infect the heart or it does not infect other tissues. So AC lecture I hope to see write kar rahe honge notebooks te te check karde hain ki tusi write ki likha blanks di jagah te hun dekhde hain answer jo si sade answer ki si वो मैं थानू दसूँगा कि साढ़े आंसर जो ब्लैंक्स की जगह पर किड़े किड़े आंसर जो तीन ब्लैंक्स ही उन्होंने तिना के तीन किड़े वर्ड्स आए। सो ए है तीन आंसर, फर्स्ट टैक्नीक, सैकेंड टाइप्स और थर्ड है टिशूज। आई होप तुम यही लिखे हो गए। मैं इस चीज़ एक इस गल क्लीयर करना चाहना कि दैट इज टैक्नीक, अगर इतने टैक्नीक्स हों मीनस कि असी नाल एस लग जाता ये मार्कर लगता मेरा ओवर हो गया, टैक्नीक्स होंदा तां एस अगर असी ना पाते मीनस कि टैक्नीक सी तां मैं टैक्नीक पाता तां साडा इह जो टोटली है रोंग हो जूगा। टाइप्स है अगर मैं टाइप पा दिंदा तां इह रोंग मीनस कि एक एस दी भी गलती जाऊगी, तां इहदे च तां साडे कोल कोई एडवांटेज भी नहीं हैगा कि असी दो दो वर्ड्स लिख सकते हैं ना, सिंपल एक ही वर्ड चलेगा, तो थोड़ा जा ध्यान नाल कंसंट्रेशन बना के करो बैटर रहेगा है ना, माइंड फ्री करके करोगे सब कुछ तो सब कुछ आराम दे नाल हो जाएगा, बिकॉज कोई ज़्यादा इस चीज़ में बड़ा बर्डन लेने की लोड़ नहीं, बिकॉज आसानी ना करेंगे तो आसानी नाल ही हो जाएगा। मैं पहले भी कहना कि ओनली 1 मंथ, 1 मंथ बहुत है, अगर तुम PTE जो वधिया बैंड स्कोर लेने 1 मंथ बिल्कुल डट के मेहनत कर लो,
आसानी नाल बैंड्स असीं लै लेंगे। हाँ जे असीं मेहनत करनी ही नहीं असीं हाँ इस सोच के कह देना कि हाँ असीं कर लाँगे या कल नूं या तो एवें नहीं ये एवें बिल्कुल नहीं असीं क्लीयर कर सकते। फिर चाहे तुसीं तीन तीन महीने भी ला लो है ना। इंस्टीट्यूशनस तो कहेंदे ही आ कि नहीं बच्चे दी प्रैक्टिस नहीं है या थोनों खुद ही कॉन्फिडेंस होना जो खुद कॉन्फिडेंट हो बी कॉन्फिडेंट हो तो तुसीं आसानी नाल क्रैक कर सकदे हो, कोई ज़्यादा औखा नहीं है ना। माइ एक होर चीज़ मैं क्लीयर करनी सी, रीडिंग दे दो पार्ट्स की वीडियो रह गई है वह आजगी, बट वो थोड़ा जिहा असीं सोच उहदे रूल्स थोड़े जिहे जो बन रहे आ उहदे नाल वीडियोज़ वो लैके आवांगे, दसांगे उत्थे भी कैसे अप्लाई करना है। बट नाओ यही सी अज दी साडी जो वीडियो, ये जस्ट एक एन एग्जाम्पल सी एक थ्री टाइप्स हो जो अगे प्रैक्टिस करेंगे ना उत्थे फिर आप फाइव जो ब्लैंक्स वाली सिक्स ब्लैंक्स वाली प्रैक्टिस करेंगे उत्थे फिर थोनू चंगी तरह समझ आ जूगी। अज ओनली जस्ट एवें सी कि लैक्चरर एक एवें एक पैरा पढ़ूगा वो तो ब्लैंक्स होणगे वो ब्लैंक्स जगह एक वर्ड बोलूगा असं नोटबुक से लिखना दैन असं उन्होंने टाइप करना है जस्ट बस यही काम है ये। सो आई थिंक थोनू आई होप थोनू समझ आ गई होगी कि किस तरह असी फिलिंग द ब्लैंक्स लिसनिंग वाले करने, बहुत ज़्यादा आसान है, फ्री दे मार्क्स ही मिलेंगे सानू इतों, बट थोड़ा जिहा सानू कंसंट्रेशन ते जोर पाउणा पऊगा है ना कि कंसंट्रेशन साडी वैल रहे। सो प्रैक्टिस ते होगा सब कुछ, प्रैक्टिस जिन्नी करांगे उन्नी साडा बेनीफिट है। सो प्रैक्टिस करो और कोई भी डाउट होवे थोनू कमेंट सैक्शन च जरूर दस्या करो। की वाचिंग BTE ट्रेनर, लाइक सबसक्राइब जरूर करो बिकॉज जो तुम लाइक कर दो एक लाइक ना सानू बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। प्लीज़ लाइक सबसक्राइब जरूर करो। कोई भी थोड़े नेबर चाहते भी जो PTE क्रैक करना चाहता है, सो इंस्टीट्यूशन जाने की लोड़ नहीं है, जो थोड़ा सब कुछ यूट्यूब तो मिल रहा है ना, तो तुम जरूर सानू मैसेज करो DM करो कि हाँ सानू इस चीज़ की मटीरियल की लोड़ है। असी कोई फीस नहीं है साड़ी, जस्ट असी फ्री सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं थोड़ा। साडा मेन मोटिव यही है कि जो स्टूडेंट्स या फीस नहीं है ना दे पाते या अफोर्ड नहीं कर पाते इंस्टीट्यूशन की फीस, उन्होंने असं फ्री कोचिंग देिए और जस्ट और आई थिंक कि वह भी सा अपना फ्यूचर जो है वो गुड कर सकना, अपने फ्यूचर ब्राइट कर सकना है। सो यही साडा मोटिव है जस्ट। सो कीप वाचिंग PTE ट्रेनर, सत श्री अकाल।